बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बताने लगे हैं कि शीरा बना के जो पिया जाता है वो सेहत के लिए कैसा है। मैं बनाने लगी हूँ सूजी का शीरा, जो कि बच्चों के लिए, बड़ों के लिए सर्दियों के मौसम में बेहतरीन चीज़ है। इसमें मैंने लिया है तकरीबन 3 से 4 चम्मच घी। देसी घी डाल लें, बटर डाल लें, वो मेल्ट हो जाएगा और घी ज़्यादा बेटर है। और जब ये मेल्ट हो जाए, पिघल जाए, तो इसमें आपने डालनी है 2 चम्मच सूजी। अब इसको हल्के हल्के से भूनना शुरू कर देना। शीरा जो है ज़ुकाम के लिए, बुखार के लिए बहुत बेहतरीन चीज़ है, वीकनेस को दूर करता है। सर्दियों के मौसम में रोज़ाना बेशक बना के पिएं, लेकिन बीपी के जो मरीज़ हैं वो ज़रा एहतियात करें शुगर के और बीपी के, क्योंकि इसके अंदर चीनी की और घी की मिकदार ज़रा ज़्यादा होती है। तो आपने शुगर वालों ने और बीपी वालों ने ज़रा एहतियात करनी है। हम दूसरे चूल्हे पे चढ़ा देते हैं शीरा बनने के लिए। इसमें पानी की मिकदार तकरीबन 2 गिलास या इससे भी ज़्यादा आप कर सकते हैं। और चीनी या शक्कर मैंने ली है 4 चम्मच। नट्स, इलायची और नट्स वगैरह ऐड किए और इसको पकने के लिए चढ़ा दिया। इधर हमारी सूजी जो है वो भुनना शुरू हुई है। आजकल सर्दी का मौसम है तो नज़ला ज़ुकाम वगैरह बच्चों को, बड़ों को तकरीबन लग ही जाता है आमतौर पर। तो कोशिश करें कि बच्चों को सूजी का शीरा बना के दें। सूजी का हलवा भी बहुत अच्छा है, लेकिन शीरा जो है इसकी अलग ही खासियत है। ये ताकत पहुंचाता है, बच्चों के जिस्म में गर्मी पैदा करता है। इसके अंदर काफ़ी सारे विटामिन्स पाए जाते हैं सूजी के अंदर। और घी भी बताया आपको कि अच्छा होता है। हल्की आंच पर इसको भुनने दें। बुखार हो, ज़ुकाम हो, वीकनेस हो गई हो या खांसी लगी हो, ख़ास तौर पे खुश्क खांसी के लिए बहुत बेहतरीन चीज़ है। आप इसको रात को पिएं और कोई पानी वगैरह ऊपर से पिए बगैर सो जाएं, तो आप देखें कि आपकी खुश्क खांसी जो है वो बेहतर हो जाएगी। लें जी, सूजी भुज गई तकरीबन और अब हमारा शीरा भी तैयार है। इसमें भी बॉयल आ रहे हैं, तो इसका चूल्हा ऑफ कर देते हैं और शीरे को ऐड करते हैं सूजी में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये लीजिए जनाब, हमारा शीरा ऐड हो गया। चलें जनाब, ये तो हो गया तैयार। अब 1-2 बॉयल आए और हम इसको उतार लेंगे। और इसी तरह पतला पतला आपने पीना है। ये देखें, अगर गाढ़ा करना चाहें तो थोड़ा सा कर लें, लेकिन ज़रूरत नहीं है। ये इसी तरह ही इसका मज़ा है और यही इसी का असल जायका है। बहुत ज़बरदस्त चीज़ बनती है, बहुत अच्छी है सेहत के लिए। ख़ास तौर पे बनाएं सर्दियों में, रोज़ाना बनाएं, बच्चों को पिलाएं, ख़ुद पिएं। ख़वातीन के लिए बहुत अच्छी है जिनको सर्दी बहुत जल्दी लगती है, तबीयत वगैरह ख़राब हो तो बना के पिएं। बहुत ही मज़ा आने वाला है। जो ज़्यादा चीनी पीते हैं वो बेशक चीनी की मिकदार बढ़ा लें थोड़ी, क्योंकि शक्कर वैसे मैंने डाली है, चीनी नहीं डाली। आप लोग चीनी डालना चाहें चीनी डाल लें, शक्कर डालना चाहें शक्कर डाल लें, वो आपकी मर्ज़ी है। गुड़ डालना चाहें गुड़ डाल लें, वो भी गर्म होता है तो ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। बस ये आपका शीरा 1-2 उबाले आ जाएं और तैयार। माशाल्लाह से बहुत प्यारी खुशबू, इंशाल्लाह अच्छा जायका, बेहतरीन, सेहत के लिए ग़िज़ाइयत से भरपूर, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार का मुजर्रब और आज़मूदा इलाज। ओके जी, ट्राई ज़रूर करें और कमेंट्स में मुझे बताएं कि कैसा लगा आपको शीरा, और आपने बनाना ज़रूर है और फिर बना के मुझे बताना है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें
ताकि आपको मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस और मुख्तलिफ़ अच्छे खाने जो कि हमारे बुज़ुर्गों ने बनाए और हम लोग उनको भूल चुके हैं वो खाने को मिलते रहें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।